स्पेन में देखो कपड़े धोने का तरीका के बारे में सुनकर आपका भी दिमाग उड़ जाने वाली है। फायर फाइटर देखो पानी को वेस्ट क्यों करते हैं। पहले कमेंट करो कि आप कौन से देशों से, अगर भारत से तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, दूसरे देशों तो कमेंट करो। में देखो घरों में देखो वॉशिंग मशीन अच्छी तरीके से इनबिल्ट रहता है, बस आपको कपड़े को इस पाइप के मदद में डाल देना है। पंप की मदद से देखो कपड़े को आपको वॉशिंग मशीन में जाकर कपड़े को धो के सुखा के देखो आपका बेड तक पहुंचा दी जाती है। प्रोसेस को देखो हाइड्रेंट फ्लशिंग कहते हैं, जो कि देखो इंडिया में भी किया जाता है। इंडिया में भी देखो रोड के किनारे लगे हुए हाइड्रेंट को देखो खोल खोल के टाइम पर चेक करते रहते हैं कि इसका प्रेशर नॉर्मल के जैसा है नहीं, क्योंकि अगर कभी बाई चांस आग लगेगी तो उसका प्रेशर से देखो आग को अच्छी तरीके से बुझाया जा सकता है।